ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عن عائشة رضي الله عنها قالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على إحدى عشرة ركعة رواه البخاري في كتاب الجود. معزز حاضرین, آج انشاءاللہ العزیز نماز تراویح, تہجد, صلاۃ اللیل, اس کے کچھ احکام و مسائل جانیں گے. سب سے پہلے تراویح, تہجد اور صلاۃ اللیل, یہ تینوں کون سی نمازیں ہیں؟ کیا یہ تینوں الگ الگ نمازیں ہیں یا پھر تینوں یہ ایک ہی نماز ہے؟ تو بات صحیح یہ ہے کہ یہ تینوں ایک ہی نماز ہیں, بس ترویح سے ماہ رمضان میں اس کو تراویح کہتے ہیں. تہجد بھی اسی کا نام ہے اور قیام اللیل بھی اسی کا نام ہے. قیام اللیل رات کا قیام, جسے صلاۃ اللیل بھی کہا جاتا ہے. حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ اللیل مثنا مثنا, کہ رات کی نماز, رات کا قیام دو دو رکعت ہیں. اگر کوئی تراویح پڑھ لیا تو اس کو الگ سے تہجد پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. دراصل تہجد کا وقت شروع ہوتا ہے نماز عشاء کے بعد سے طلوع فجر تک, فجر کا وقت شروع ہونے تک. جیسے ہی طلوع فجر شروع ہو گیا تو یہاں پر تہجد کا وقت ختم. اب اس میں افضل وقت ہے رات کا جو حصہ نماز عشاء کے بعد سے طلوع فجر تک ہے, اس میں آخری رات کی پہر یعنی 1/3, اگر رات کو تین حصوں میں تقسیم کر دیا جائے تو رات کے آخری پہر میں تہجد کی نماز پڑھنا یا تراویح کی نماز پڑھنا یا قیام اللیل پڑھنا یہ افضل ہے رات کے آخری پہر میں, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری پہر میں تہجد پڑھتے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ تہجد, تراوی, قیام اللیل یہ سب ایک ہی نماز ہے. اب کتنے رکعت پڑھنا ہے, اس کے سلسلے میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیرہ احدا عشرۃ رکعت. بخاری شریف کی روایت ہے, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہے ماہ رمضان میں ہو یا ماہ رمضان کے علاوہ ہو, 11 رکعت سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھا, چاہے رمضان میں ہو چاہے رمضان کے علاوہ ہو, 11 رکعت سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھا. اب یہ گواہی دینے والی کون ہیں؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, وہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات میں ساتھ میں رہتی تھی, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز دیکھتی تھی. 11 رکعت کیا ہے؟ 8 رکعت قیام اللیل, تہجد یا تراوی ہے, بقیہ 3 رکعت وتر ہے جو 2 تسلیم 2 سلام کے ساتھ ختم کرنا ہے. افضل افضل کیا ہے؟ 2 سلام کے ساتھ ختم کرنا ہے. وتر 8 رکعت تراوی کے علاوہ وتر 1 رکعت بھی کم از کم پڑھ سکتے ہیں, 1 رکعت کم از کم پڑھ سکتے ہیں.
ज्यादा से ज्यादा की कोई तादाद नहीं है, एक, तीन, पांच, सात, नौ या ज्यादा, मगर हर दो रकात पर सलाम फेरेंगे। अब उसमें अफजल वित्र तीन रकात पढ़ना है। वित्र कितने रकात पढ़ना है अफजल? तीन रकात। तो आठ रकात तरावी और तीन रकात वित्र, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में कसरत से यही पढ़े हैं। वित्र आपने तीन रकात पढ़े हैं। अब वित्र में रुकू से पहले, रुकू के बाद, दोनों वक्त भी कुनूत जायज है, मगर अफजल क्या है? रुकू से पहले। अफजल क्या है? रुकू से पहले। अगर कोई कुनूत के बगैर वित्र पढ़ता है तो उसकी नमाज हो जाएगी, क्योंकि कुनूत नमाज के अरकान में से नहीं है। कायदा यही है कि अगर कोई रुकन छोड़ गया तो वो नमाज नहीं हुई। रुकन के अलावा कोई सुन्नत छूट जाती है नमाज की, जानबूझ करके नहीं, ऐसे ही अनजाने में छूट गई, या जानबूझ करके भी छोड़े ये समझ करके कि ये सुन्नत है, तो उसके अजर में कमी होगी, मगर उसके नमाज नहीं होने का हुक्म नहीं लगा सकते। अलबत्ता हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से आप लोग उमूमन सुनते होंगे कि तरावी जो है वितर के साथ 21 रकात है, 20 रकात तरावी, 3 रकात वितर, या 18 रकात तरावी, 3 रकात वितर, उमूमन हमारे अक्सर भाई पढ़ते हैं। दलील क्या है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत है, तुम उसको फॉलो करो, अगर खुलफाए राशिदीन की सुन्नत पर तुम जमे रहोगे तो तुम जन्नत जाओगे। तो इससे मालूम हुआ कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी जिंदगी में 20 रकात तरावी पढ़ने का हुक्म दिया। ये हमारे अक्सर भाई दलील देते हैं। सही माने में अगर देखें, हदीस है ये भी, मगर ये हदीस साफ तरह से और वाज़ह तरीके से ज़ईफ है। हदीस हदीस क्या है? 20 वाली है, साफ और वाज़ह तरीके से ज़ईफ है। उसमें इल्लत भी बाकायदा तौर पर बयान की गई है कि दरमियान में जो रावी हैं उनकी समाअत ऊपर वालों से साबित नहीं है। अलबत्ता मुअत्ता में सही रिवायत है, अलबत्ता मुअत्ता किताब का नाम है हदीस की, मुअत्ता में सही रिवायत है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने 11 रकात नमाज पढ़ाने का हुक्म दिया। साफ रिवायत है, ये सही रिवायत है जो 11 रकात पढ़ाने की तरफ इशारा देती है। तो बहरहाल ये भी मालूम हो गया कि तरावी कितने हैं? 11 रकात हैं। 11 रकात पढ़ना अफजल है। तीसरी बात, नमाज तरावी इसका हुक्म क्या है? क्या ये वाजिब है? अब हमारे मुसलमान भाई इसमें थोड़ा इफरात और तफरीत का शिकार है। इफरात और तफरीत का मतलब क्या है? कोई ज्यादा हद से तजावुज करते हैं और कुछ जो है बहुत कोताही करते हैं। हुक्म के एतबार से अगर कहा जाए तो ये सुनने मुअक्कदा है। क्या है? सुनने मुअक्कदा, यानी ऐसी सुन्नत जिसको ताकीद के साथ अदा किया गया है। अलबत्ता अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये वाजिब था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये तहज्जुद की नमाज वाजिब थी, उम्मत के लिए सुन्नत है। अगर कोई माह रमजान में, लोग हमारे मुसलमान ऐसे हैं माह रमजान में फर्ज नमाज नहीं पढ़ेंगे मगर तरावी को बड़ी पाबंदी के साथ पढ़ेंगे, गलत है ये, इफ़रात है। फर्ज नमाजों को सबसे अव्वलियत देना, फौकियत देना, क्योंकि फर्ज अगर छोड़ देते हैं तो इसका गुनाह बहुत ज्यादा है। अब ये वाजिब नहीं है तो क्या सुस्ती करेंगे, काहिली करेंगे? नहीं, इसका सवाब बहुत ज्यादा है, इसका अजर बहुत ज्यादा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई इमाम के पीछे नमाज तरावीह पढ़ेगा तो उसको पूरी रात क़याम करने का सवाब मिलेगा, पूरी रात तहज्जुद पढ़ने का सवाब मिलेगा। तो माह रमजान है, नेकियां लूटने का महीना है, तो इस एतबार से इसमें कोताही भी नहीं करना कि ये तो वाजिब नहीं है, और गुलू भी नहीं करना कि फर्ज नमाजों को छोड़ करके इसको हम ज्यादा तरजीह दे रहे हैं।
तो असल जो है तरावीह पढ़ना है। इसी तरह से एक और गलती यह है कि कुरान करीम पूरा पढ़ना तरावी में रोजाना एक एक जूस करके या सवा जूस करके खत्म करना जरूरी है। अगर कोई इमाम साहब खत्म नहीं किए तो अल्लाहु अकबर बहुत बड़ा मसला हो गया। नहीं, असल जो है तरावी पढ़ना है। असल क्या है? तरावी पढ़ना है। कुरान खत्म करना असल नहीं है। आप एक के बजाय डेढ़ करें, डेढ़ के बजाय दो करें। कई लोग देखें, बिजनेस लोग, बिजनेसमैन ताजिर लोग क्या करते हैं, 10 दिन के अंदर इमाम साहब को खड़ाते हैं, 10 दिन में पूरा खत्म करा देते हैं, बकिया 20 दिन तजारत के लिए लगा देते हैं कि हमने तो पूरा कुरान सुन लिया, हक अदा कर दिया। नऊज़ बिल्लाह, नहीं नहीं, असल जो है तरावी पढ़ना है। चाहे आप छोटे छोटे सूरतें पढ़ें या छोटे छोटे सूरतें सुन करके आप इमाम के पीछे पढ़ें, असल तरावी पढ़ना है। कुरान पूरा सुनना ऐसी कोई सुन्नत नहीं है। बस हाफिज कुरान को एक मौका मिल जाता है कुरान मुकम्मल पढ़ने का, और मुसल्लियों की ख्वाहिश होती है कि रमजान के महीने में पूरा कुरान जो है सुन लें, इसका सवाब मिलेगा। एक तहसीनियात में से है, इसको हम वाजिबी हुक्म नहीं लगा सकते। तो ये कुछ मसले तरावीह के ताल्लुक से थे, इसको हम खत्म करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें तरावीह का एहतमाम करने और रमजान के बाद तहज्जुद का एहतमाम करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कल से ज़कात के मसाइल, ज़कात के ताल्लुक से कुछ अहम अहम मसाइल बेइज़्निल्लाह ताला जानने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें उसके दीन को सुनने, समझने और उसकी नशर व इशाअत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।